अस्सलाम वालेकुम। आज मेरी जान हम लोग आपको लेके जा रहे हैं, जो मैं आपको बार बार इंतज़ार करने का कह रहा था ना, कि मैंने आपको 6 से 7 हज़ार जानवर दिखाना है। आज हम उस फार्म हाउस पे जा रहे हैं और वो नाम है सतलुज फार्म, कैटल फार्म के नाम से, और बहावल नगर में है। तो आज मैं आपको 6 से 7 हज़ार जानवर दिखाने वाला हूँ और उनकी खूबसूरती दिखाऊंगा, उनकी प्राइस बताऊंगा, और उनके अंदर सबसे जो बड़ा बैड़ा होगा वो दिखाऊंगा, और सबसे जो तेज़ लड़ाका, वो जो सबसे भागने वाला तेज, जिसको गुस्से वाला कहते हैं, वो बैड़ा भी दिखाऊंगा। और आज आपको बहुत मज़ा आने वाला है, क्योंकि 7 हज़ार जब चीज़ें आप देखेंगे ना एट दी सेम प्लेस पे, और फिर आपको मज़ा ना आए तो फिर मुझे बताना। चलते हैं जी, लेट्स स्टार्ट। बस। हाँ जी। आज लाहौर का मौसम जो है ना वाकई बहुत मज़ेदार है। अप्रैल की आज 28 तारीख और मौसम अगर इतना मज़ेदार हो ना तो क्या कहने हैं। सुबह सुबह का मंजर है और बारिश की हल्की हल्की बूंदाबांदी हुई है। और जिसका रोड के ऊपर आपको नज़र आ रहा होगा, रोड रोड के ऊपर हल्का हल्का ये देखिए पानी। अब्दुल्ला ट्रैवल से जी जनाब, हम टिकट ले चुके हैं। फ्री टिकट 1520 रुपये है, और 2 टिकट के पैसे हमारे पास। चलते हैं जी इंशाल्लाह। लगे अड्डा बैठ के वेट कर रहे हैं हम गाड़ी का, और जैसे गाड़ी आती है, बस 6:30 का टाइम दिया हुआ है। 6:30 इंशाल्लाह गाड़ी आ जाएगी। ये टाइम आपके पास होने वाला है तकरीबन 6:30, 2-3 मिनट रहते हैं, और इंशाल्लाह हम निकलने वाले हैं भावल नगर के लिए। नहीं जी, अब गाड़ी आ गई है भावल नगर की, और अब हम उस पर बैठते हैं इंशाल्लाह। तो मिलते हैं आपको अगले नहीं बोला। चले ओके, चले जी। ये गाड़ी है जनाब, गाड़ी में हम बैठ गए हैं, और इंशाल्लाह टूवर्ड भावल नगर। तो कितना टाइम लगाती है, अब ड्राइवर से पूछते हैं कितना टाइम लगाएगी। ऐसे सर ठीक है आप? और इंशाल्लाह भावल नगर हम कब पहुंचेंगे इंशाल्लाह? 12:30 का 11:30 में। तकरीबन 4.5 घंटे लगेंगे, और 11:30 बजे हम यहाँ से 7 बजे निकलेंगे इंशाल्लाह। 7-5 बजे। 7-5 पे। हाँ जी सर। ओके जी इंशाल्लाह। और रास्ते में कोई हमें रुकना छुकना होगा कहीं? नहीं रुकना तो होगा, लेकिन 11:30 बजे भावनगर गाड़ी पहुंच जाएगी। अच्छा, नॉन स्टॉप नहीं जाएगी यानी कि? नहीं, आर बड़े रुकेगी। आरा बोला रुकेगी 5 मिनट? हाँ, 5 मिनट आर बड़े में। ठीक है, ओके जी, फी मान लो। बैठ गया हम इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह गाड़ी पे, और 7 बजकर यहाँ निकलेगी, और इंशाल्लाह 11:30 बजे हम पहुँचेंगे वहाँ पर, और 12 बजे तकरीबन इंशाल्लाह हम अपनी लोकेशन पे होंगे, और फिर वहाँ जाकर बात करते हैं इंशाल्लाह बेफज़ल खुदा। यूनिवर्सिटी ऑफ अकाड़ा। अब आप देखें तो मेरा मुल्क कितना खूबसूरत है ना, क्या क्लास का मुल्क है। मेरे अल्लाह ने इस मुल्क को वो चीज़ें से नवाजा है ना। ग्रीनरी देखनी है ज़रा, क्योंकि हम आप जनूबी पंजाब की तरफ ट्रैवल कर रहे हैं, तो ये देखें कितनी खूबसूरत मकई लगी हुई है, और एक एक चीज़ रब ने हमें नथार के इंतहाई खूबसूरत दी हुई है। ये चाचा है ड्राइवर के साथ, जो कंडक्टर है वो भी हैं गाड़ी में बैठे हुए, और इसी के साथ साथ ये चाचा ड्राइवर हैं, ये चला रहे हैं गाड़ी। और उन्होंने जो हमें टाइम दिया हुआ है 11:30 का, वो बजे हम देखते हैं पहुंचते हैं कि नहीं। और ये मुल्क की मैं बात कर रहा हूँ, तो मुल्क क्योंकि सहरा भी हैं, दरिया भी हैं, पहाड़ भी हैं, रेगिस्तान भी हैं, क्या खूबसूरत मुल्क है। हम अब पहुँच गए अल्हम्दुलिल्लाह डैम देखो, माहौल चौक, और ठीक 11:30 बजे पूरे जो टाइम दिया गया था उसी टाइम पे आए हैं, और अब इंशाल्लाह उतरते हैं, फिर जाते हैं। चले जी उतरते हैं और आते हैं जी। चले जी हम 10 आ जाएंगे, आ जाए आ जाए शाबाश। चलें जी, हाँ जी। ले जी, ये हमारा लोकल सफर स्टार्ट हो गया। अड्डे से उतर के हम जा रहे हैं अब फार्म हाउस की तरफ, कैटल फार्म की तरफ, भावल नगर मोहल चौक से। अब जा रहे हैं चक चावे के, और ताहर साहब का डेरा है, उन्हीं के नाम से फार्म है। फार्म तो उन्होंने सतलुज के नाम से रखा हुआ है। तो एक बिजनेसमैन है, ऑयल का, पेट्रोल पंपों का काम है उनका। तो अब देखते हैं, हम टैंकी में बैठे हुए जा रहे हैं, देखते हैं। सतलुज सिटी। लें जी मकई देखें, चलते जाएं आप।
खूबसूरत मकई है वैसे माशाल्लाह। ये दरिया सतलुज का एरिया जनाब, क्योंकि दरिया सतलुज अब इस दफ़ा आपको पता ना दरियाओं ने अपनी ज़मीनें वापस लेने की कोशिश की थी, तो वही वैसे तो ये देखिए हर तरफ हरियाली है, लोगों ने अपने ज़मीनों के अंदर मकान बनाए हुए हैं, लेकिन ये थोड़ी सी रेत है। वजह यह है कि दरियाओं ने फिर इस दफ़ा कहा जनाब ये हमारी ज़मीनें वापस कर दें, तो इसलिए ये रेत नज़र आ रही है। अब हमें थोड़ा सा पैदल चलना पड़ रहा है क्योंकि ये कच्चा रास्ता था और रिक्शा चल नहीं पा रहा था, तो अब थोड़ा सा पैदल चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब हम पहुंच चुके हैं इस टाइम, ये देखें सतलुज डेयरी एंड ब्रीडिंग फार्म, और यहाँ पे बहुत बड़ा ये शेड है। उसके सामने जो मैंने लाहौर से आपको बताया था कि मैंने 5 से 6 हज़ार जानवर आपको दिखाना है, अब हम वहां पहुंच चुके हैं और अब देखते हैं। लेट्स स्टार्ट। ले जी हम पहुंच चुके हैं सतलुज जो मैंने कहा था कैटल फार्म पे, और इसके तकरीबन 4 से 5 बड़े बड़े शेड हैं जिसके अंदर 5 से 6 हज़ार जानवर है। आज मैंने सारा आप लोगों को विजिट कराना है क्योंकि लाहौर से हम स्पेशल इस काम के लिए आए हैं ताकि आप लोगों को आला से आला बैठे दिखाए जाएँ और रंग बिरंगे बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही माशाल्लाह ताकतवर भरे हुए सबसे ज़्यादा हैवी वजनी दिखाए जाएँ। तो स्टार्ट करते हैं इंशाल्लाह पहले जगह पे, और हम आ गए हैं यहाँ, तो यहाँ से स्टार्ट करते हैं जनाब। ये पहला पड़ा हुआ है, बेटा खा देना ज़रा सारे बैठों को। तो आते हैं जी पहली तरफ, और सबसे पहला स्टार्ट। चलें जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह, देखें जी ले जरा अंगड़ाई जी सरकार, अंगड़ाई आपकी बनती है। माशाल्लाह माशाल्लाह, बस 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 बस, गुस्सा नहीं करना मेरी जान, गुस्सा नहीं करना, गुस्सा गुस्सा नहीं करना, गुस्सा नहीं करना। ये देखें, आ जाइए आ जाइए, आगे आ जाए आगे आ जाए। माशाल्लाह माशाल्लाह, है ना खूबसूरत बेटा, क्या बात है जी। और आगे थोड़ा सा आगे हूँ, आगे हूँ, शाबाश माशाल्लाह माशाल्लाह। और इसी के साथ ये दूसरा खड़ा है, ये देखें माशाल्लाह, क्या बात है। डर रहे हैं अभी चाची, जो आप साथ आ जाए तो फिर ये डरेंगे नहीं। एक बंदा जो आपका ना वो आएगा तो डरेंगे नहीं ये। अल्लाह, क्या बात है, माशाल्लाह सोना पला हुआ। और इससे आगे जो है और भी ज्यादा खूबसूरत, ये देखें जरा इसकी सारी चौड़ाई दिखा दे रहा भाई, माशाल्लाह। देखें जी क्या खूबसूरत है, और माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं मारना नहीं मेरी जान, नासिर मदनी वाला काम करना पड़ेगा मेरे मक्खन, ऐसा काम है आपकी मेहरबानी है, क्योंकि अगर ऐसा काम करेंगे तो हम तो लाहौर से आए हुए हैं तो फिर तो मजा ही नहीं रहना, ठीक है कि नहीं। तो प्यार से रखें, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। अभी पहला पड़ा हुआ है हमारा, और अभी अगले की तरफ चलते हैं जी। अब उठाया जा रहा है, ये देखें, क्योंकि जब कोई जानवर हैप्पी हो जाता है थोड़ा तो फिर उसका उठना बैठना जरा मुश्किल हो जाता है। माशाल्लाह माशाल्लाह, उठ जा भाई, उठ जा उठ जा उठ जा उठ जा, शाबाश। हाँ, तेरी खैर से दादा, इधर से आ भाई, किसको दिखा, ये देखें माशा माशाल्लाह माशाल्लाह। ये भी देख लिया आपने, ये देख लिया माशाल्लाह, क्या खूबसूरत, माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह। अब एक से बढ़कर एक आता जा रहा है, अभी तो हमने बड़ों की तरफ और जाना है। अभी आप देख लीजिए ये सारे ब्राउन व्हाइट भी हैं, व्हाइट भी हैं, तो ये इसकी तरफ माशाल्लाह मारदा कावड़ करता है, थोड़ा परहेज कह रहे हैं जी, कावड़ करता है, कावड़ का मतलब गुस्सा करता है, ठीक है ना, लेकिन गुस्सा नहीं करना देना हमने इसको भी, गुस्से वाला काम नहीं करना, क्योंकि जब हम प्यार से थपकी देंगे ना इंशाल्लाह गुस्सा जाएगा। नहीं भाई, ये अभी ये जब मंडी में जाएंगे फिर क्या करेंगे, फिर और ज्यादा तंग करेंगे। इसको दिखा भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या खूबसूरत है यार, बहुत ही प्यारा। और ये देखें जी अगला जो है ना, माशाल्लाह क्या बात है। अब तुझको ना देखूं तो जी घबराता है। माशाल्लाह देख लिया आप लोग। और अगर इसकी मैं आपको चेस्ट चौड़ी चेक करवाऊंगा, जरा इधर करना, जरा इसको सामने, जरा हम इधर से आओ, जरा इधर आना पुत्र, खोलना जरा यार इसको, पिछले खैर पिछले की खैर, ये जरा खोल, जरा चलाना जरा इसको, पता तो चले इसका। माशाल्लाह ये दोनों, ये जो उसके साथ है वो भी ऐसे ही है माशाल्लाह, बदनी है दोनों, है भी बढ़िया। चलें चले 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 चले, शाबाश। ये देखें अभी तक जो मंडी में मैंने आपको दिखाया ना, इससे हैवी बैठा कोई भी नहीं दिखाया, ठीक है। और जब मैं गया था, इनका जो बंदा मुझे मिला था, अल्लाह बनाया था, उन्होंने मुझे कहा था जनाब आप आए सतलुज फार्म में, तो फिर आपको पता चलेगा कि यार हमारे पास क्या क्या चीजें हैं। दिखाओ जी जरा इसकी सारी चीजें, इसको गोल गुलाई से दिखाओ जरा, माशाल्लाह। अगर तो हाय हाय हाय, चला देना यार इसको, हाय हाय हाय, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। बाकी का तो नहीं ना, कहाँ जाना है इतने,
चलने दो जरा इसको। करने साथ करने थे हाँ, हाँ। हां नहीं यार तू हमें बस साल का जावन चले भाई आ जाओ। अब इस दादे से पूछते हैं कि इसका नाम क्या है। इसका नाम शेरू है शेरू नाम है जी। और शेरू का वजन जो है ना मेरे अंदाजे के मुताबिक कम से कम 25 मन से ऊपर है। एवरा काट पीला और क्योंकि ये ज़ाहिर है इसका देखभाल करते हैं तो इनको ज्यादा पता होगा कि ये कितना हैवी होगा। मेरा अंदाजा है कि ये 25 मन से ज्यादा ऊपर है। और अंकल जी कितना वजनी होगा तकरीबन ये? तकरीबन होएगा उसी का सोता मैंने 25 मन कहा है कि तकरीबन 25 मन होगा ये। आप अपना अंदाजा बताओ क्योंकि आप तो काम करते हैं। जिंदा सारा कुछ ओके जी। अंकल कह रहे हैं ये जिंदा जो है ना ये माशाल्लाह 40 मन के करीब है। तो अगर ये 40 मन जिंदा है तो इसका मतलब ये 32 मतलब 32-33 मन हो। बैक साइड जो है ना वो 2.5 मन की है बैक साइड ओके जी। माशाल्लाह पला हुआ है। हम देखो देखा है, ये देखें जरा थोड़ा चला इसको हम जब हम आते हैं तो ये देखें कोहान ही कम से कम इसकी 20 किलो की है। नहीं 25 किलो की कम चलें जी 25 मान लेते हैं मेरी जान आपकी। ये देखें जी ये सेकंड नंबर पे एक जोड़ी है जो सबसे हैवी जो जोड़ी है ना उसके बाद ये दूसरे नंबर वाली है जो सबसे हैवी है। वो मैंने सबसे एंड पे दिखानी है आप लोगों को। और इसका नाम मुझे इसने बताया था, क्या बताया था? शेरू। और शेरू का वजन जो है ना वो कम से कम चाचा के बकौल 40 मन है जिंदा। आप अंदाजा कर लें कि इसका गोश्त कितना होगा क्योंकि इसकी चौड़ाई लंबाई अगर आप देखें ना तो पता चलता है कि वाकई यार बैला जो है ना पला हुआ है। और ये इसकी झालर है माशाल्लाह। ये देखें क्या खूबसूरत है। अल्लाह ने बहुत ही खूबसूरत भी बना हुआ है। ये भी नहीं है कि खूबसूरत नहीं है, ये सिर्फ भरा हुआ है दोनों तरह से है। और अगर मैं दिखाऊं तो ये देखिए इसकी मन जो है ना ये मेरे कद के बराबर है। ये देखें बहुत ही खूबसूरत है। और माशाल्लाह उसके साथ ही ये जो दूसरा है इसका क्या नाम है जी? बबलू। शेरू और ये बबलू। और बबलू ये दोनों की जोड़ी अगर देखे ना बंदा गौर से दिखाना जरा यार बराबर है बिल्कुल, कोई चीज इनमें कमी नहीं है। और अगर इसकी मैं ये चीज दिखाऊंगा आपको, ये देखें हाय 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 है ना माशाल्लाह खूबसूरत। और एक एक चीज सोनी दिखाओ जी जरा। जी मेरी जानना नहीं नहीं गुस्सा नहीं करना, गुस्सा नहीं करना। माशाल्लाह इधर आए जरा, ऊपर लाए, ऊपर लेकर आए जरा इसको। ये चीज दिखानी है इसकी। देखें जी हाय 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 क्या गर्दन पली हुई है गोश्त की नहीं। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह इसकी खूबसूरती को और बाकी सारी चीजों को सलामत रखे और अल्लाह इनके लिए बरकत अता फरमाए। जज़ाकल्लाह जी। अब आते हैं जनाब इसकी तरफ। ये 3 बैड़े हैं बिल्कुल, ये तीनों सेम है। इसकी बैक साइड दिखाओ तीनों की जरा यार। नहीं गुस्सा ना करना मेरी जान, क्यों गुस्सा कर रहा है? नहीं नहीं गुस्सा नहीं करना। ये दिखाओ जरा जी। ये तीनों जो है ना बिल्कुल सेम है। और कुछ अगर आप कहें जी 19-20 का फर्क है तो वो हो सकता है फर्क हो। और अगर इन तीनों में देखा जाए तो ये ज्यादा वजनी है माशाल्लाह। सारे सारे उठ गए ना, सारे उठ गए ना। अल्लाह अकबर। ये वाला उनके बराबर था जो शेरू और बबलू था। ये बिल्कुल उन्हीं की तरह का। और इसकी अगर आप जिसको हम कहते हैं ना पंजाबी में मन और नहीं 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 ये आपस में कुछ कह रहे हैं जिन्हें आप हमारे करीब ना आए क्योंकि हम तीनों की जराना है, कोई भी पास ना आए। आते हैं जी इस तरफ। और ये देखें जी माशाल्लाह, यानी कि एक उधर खूबसूरत आता है उससे अगला उससे ज्यादा भारी आ जाता है। ये देखें इसकी जरा चौड़ाई लंबाई देखे जरा माशाल्लाह माशाल्लाह। अगर आप खुद पकड़े ना जरा इसको, आपकी तो गुस्सा नहीं करेगा आखिरी दफा। इधर से आओ जरा, हमजा इधर से दिखाओ इसको, बस इधर ही रहने दो, इधर ही रहने दो इसको। ये देखें जी माशाल्लाह, देखें जरा इसको। और इसका आगे से फ्रंट दिखाओ जरा आप। माशाल्लाह जी हाय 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 क्या बात है माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत यार। और सारे के सारे ब्राउन है। और जो व्हाइट है ना वो भी है, वो बाद में दिखाता हूँ, अभी सिर्फ ब्राउन। अब इसकी तरफ देखें जी, इसकी पीठ जो है ना जिसको हम कहते हैं जी, इसकी बैक बोन जो है यही कम से कम 3 फुट की है। ये दिखा दे रहा ऊपर से भाई। हाँ क्यों गुस्सा कर रहा है यार? ये देखें हाय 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 हाय, दिखा दे रहा इधर मुझे। ये देखें भाई, मैं दिखाता हूँ जरा। ये देखें इसकी जरा ऊपर वाली साइड देखें, कोहान से पीछे। और ये कोहान है, ये देखें। और ये माशाल्लाह माशाल्लाह क्या खूबसूरती है यार। और सही माशाल्लाह सेवा की हुई है। इसको कहते हैं ना रीझ से। आते हैं जी अगले की तरफ। इसको देखें, ये आगे से ब्लैक भी है, ब्राउन भी है, फिर यहाँ पे भी ब्लैक ब्राउन है। और माशाल्लाह इसकी एक अपनी खूबसूरती है, क्योंकि चीजें जब ज्यादा आ जाए, खूबसूरती ज्यादा आ जाए तो फिर कई चीजें जो इग्नोर हो जाती हैं। हम एक एक चीज का आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। अब ये देखें जी हाय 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 क्या बात है भाई। ये भी ब्लैक ब्राउन और फिर पीछे ब्लैक ब्राउन। ये देखें इसको जरा, इसका मुंह सिर्फ इस तरह मेरी तरफ कर दें, बस सिर्फ मुंह। और इसकी कुहान देखें कितनी बड़ी है माशाल्लाह माशाल्लाह। मुंह जो है वो व्हाइट भी है माथा।
हाय हाय हाय, क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह, सुभान अल्लाह जी, माशाल्लाह। और जिस्म की आप देखें, ये गोश्त, क्या बात है, देखें एक से बढ़कर एक है। और अब अगले की तरफ अगर मैं आता हूँ तो फिर वो इससे भारी हो जाता है। ये देखें, क्योंकि आज मैंने आप लोगों को कहा था कि मैंने आपको सतलुज कैटल फार्म दिखाना, और ये सतलुज कैटल फार्म की अभी वैरायटी शुरू हुई है, जिसको कहते हैं ना अभी तो पार्टी शुरू हुई है। अभी आगे आगे देखिए होता है क्या। नहीं नहीं नहीं, लात नहीं मारनी भाई ना, उल्टा साढ़े कोई नवा काम नहीं पाना, आपकी मेहरबानी है। फिर हमें वापस जाना मुश्किल हो जाएगा, आप पे खर्चा बढ़ जाएगा हमारा। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, इसको कर आने दें, इसको आने दें। ये क्यों जा रहा है पीछे, आपको भी दिखाना है भाई, देखें तो सही जरा इसको। आंखें आज ऐसे लग रही हैं जैसे सुरमा डाला हो, और सुरमा तो ईद वाले दिन डालेगा, जिस दिन इंशाल्लाह अल्लाह की अमान में जाना है। और बहुत ही खूबसूरत यार, बहुत ही प्यारे, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब आते हैं जी इसकी तरफ। ये देखें, ये आप देखें तो सारे ब्राउन है, और ये जगह वैसे जब ब्राउन ज्यादा हैवी हो जाती है तो काली काली हो जाती है, ठीक है। और ये माथा भी ब्राउन है। ये देखें इसकी माशाल्लाह बड़ी खूबसूरती है। इधर देखो भाईजान, हेलो, नहीं पूछा करना, अच्छा चलो जी, मर्जी है थोड़ी। इन्होंने ना छेड़िए, अच्छा इन्हों कहते ना जी ना ही छेड़ो, क्योंकि ये जिसको कहते हैं ना, मैंने कहा था ना, मैंने आपको वीडियो शुरू करने से पहले कहा था कि मैंने आज आपको हैवी बैडे भी दिखाने हैं, वजनी बैडे भी दिखाने हैं, खूबसूरत बैडे भी दिखाने हैं। फिर उसके बाद मैंने आपको वो जो गुस्सीले वाले बैडे हैं ना वो भी दिखाने हैं। उनके बकौल ये है कि ये जनाब सबसे गुस्सीला बैडा, इसकी तरफ ना ही जाए। तो हम दूर से इसका जरा चेहरा आपको तारुफ करा देते हैं। जनाब ये गुस्से वाली सरकार है, और इसके पास नहीं जाना, और दूर से पता चल रहा है कि गुस्सा इसका शदीद हो रहा है। और चलें जी, हम आते हैं इसकी तरफ, जो हमारी तरफ देख रहा है। ये थोड़ा सा शरीफ लग रहा है, और ये बाकियों की निस्बत इसकी एक अपनी खूबसूरती है। चलें जी, लेट्स अगले की तरफ। ये नीचे थोड़ा वाइट, और ये ब्राउन, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसका मुंह जरा दिखाना है, इधर आगे खुद ही दिखा दिया उसने, बस ठीक है, उसने खुद ही दिखा दिया भाई, शर्मीला बच्चा नहीं है। माशाल्लाह जी माशाल्लाह, गुड। आ जाए जी, अब आते हैं इस पे। हाय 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 हाय, ये जी क्या बात है, क्या बात है, माशाल्लाह। यह भी ना गल आप ही दस रहे सारा कुछ कि यार इधरों भी वेखो तो इत्थे भी वेखो, और मेरी खूबसूरती के नज़ारे भी लवो। क्या बात है भाई, माशाल्लाह। जो जानवर गोल मोल हो ना, और वो लटका हुआ ना हो, उसका एक अपना ही हुस्न होता है, और उसकी एक अपनी, जिसको कहते हैं ना, शानो शौकत, एक चाशनी होती है। और ये देखें जी, कान खड़े किए हुए हैं, हाँ, जिसको बुलाया जाता है ना चंदा, फिर आते हैं कान। हाय हाय, क्या बात है जी। और ये आ गए हैं अब और बैठे तो इसकी तरफ। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह। इसको थोड़ा सा साइड पे करें जी। ये जो बीच में है ना, ये जो छुप रहा है, ये वाला, ये दिखाना है मैंने। ये देखें जी, माशाल्लाह, क्या प्यारा। ये भी वही तरह जैसे वो पीछे वाले एक में सुरमा डाला हुआ था ना, इसने भी सुरमा डाला हुआ इसकी आंख में, कुदरती तौर पर, ठीक है। मुंडा कह रहा होने पाया, किन पाया जी सुरमा? अल्लाह ने कि तुसी? हाँ, 3 दिन पहले, माशाल्लाह। आप ही डाले भाई सुरमा, मैं वैसे कह रहा था कि कुदरती है, ये खुद सुरमा डाला हुआ है, खूबसूरती के लिए जरूरी है। ओ देखो, सामने वाला भाई कह रहा है तुसी किधर जा रहे हो, साडे पासे भी आ जाओ, साडे पासे भी मुंह फेर सोने, इधर भी आते हैं भाई, आपकी तरफ भी आएंगे, क्योंकि आपका तुम्हारा भी जरूरी है। मुख मोड़ साडे वाले देख के कहने गाना की है भाई, गाना भी तो है ना, साडे वाले तक सोने है कि नहीं? हाँ है। की गाना वो गाना आएगा तो उसकी गल की समझ आनी ना, जरा मुझे समझ, अब उसके गाने का पहला बोल आ गया मुझे याद, साडे वाले तक सोने मुंडे ने थोड़ा, हाँ नहीं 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 यार, ना करना ना कर ना कर ना कर, असि कुछ नहीं कहना भाई, असि कुछ नहीं कहना, असि सिर्फ देखना है और दुनिया को दिखा देना। हाँ जी, तो सब दी बना रहे हैं एक एक थोड़ी थोड़ी आधे आधे मिनट की, ताकि सब का किसी को कोई चीज पसंद आ सकती है। ये देखें इसका माथा कितना प्यारा है। और ये बड़ों की तरफ बाद में आएंगे भाई, बड़ों की तरफ मैंने बाद में आना है, मैंने कहा ना बाद में आना है। क्या वो तीनों लड़ गए हैं, ब्लैक की तरफ जाएंगे। ये देखें जी, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या खूबसूरती है। और ये आप यानी कि कह सकते हैं कि छोटी रेंज भी है, ये नहीं है कि आप कहें जी सारे 50-50 लाख वाले हैं, 40 लाख वाले हैं, छोटी रेंज वाले भी हैं। अगर 7-8 लाख भी हो तो फिर भी काम चल सकता है, और 4-5 वाला भी चल सकता है, वो भी मिल जाएंगे यहाँ पे इंशाल्लाह, क्योंकि बहुत ज्यादा जानवर है, और आपको हर तरह का जानवर मिलेगा, और हर तरह की खूबसूरती भी मिलेगी, और रेंज भी। ये देखें जी, माशाल्लाह, ये देखें। अब आ जाते हैं इसकी तरफ, और ये तो पूरी गाय लग रही है,
है कि नहीं, कई मुंडे भी तो कुड़ियां वर्गे होंगे ना। नीली राविद है। राविद है, नीली राविद। नीली राविद है। नीली रावी किनू कहंदे ना, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਸਾਨੂੰ ਤਾਂ ਸਿਰਫ ਚਿੱਟੀ ਰਾਵੀ ਦਾ ਪਤਾ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਦੁਆਰ ਫੋਨ ਲੱਗਾ, या मेरे पास ਤੁਹਾਡਾ ਹੀ ਦੁਆਰ ਫੋਨ ਲੱਗਾ ਸੋਹਣਿਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ, ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ, ਗੁੱਸਾ ਕਰਨ ਦੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਲ ਆਣਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਭਾਈ, ਅਸੀਂ ਇਸਕੋ ਦਿਖਾ ਲੈਣੇ ਆ। ਇਹ ਦੇਖੋ जी माशाल्लाह, वाइट, ब्राउन, ब्लैक, इनको कट काला और कज्जल, क्या सोना है माशाल्लाह। और अपना इसका रंग है, और इसका रंगत जो है ना, ये 2 की जो आने लगी है, ये और भी ज्यादा खूबसूरत होने वाली है। माशाल्लाह माशाल्लाह, खूबसूरत रंगत है ये देखें। हाय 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 हाय। आ तेरी खैर, वो ऊपर ही चढ़ गया, कहता ना भाई अगर सानू विखा रहन कहता सानू इंज भी विखाओ, इंज ही विखा देने भाई, असं इंज विखा देने। हाँ देख, हाय हाय हाय। उसका एक अपना अंदाज है ना, जैसे मधुरी नहीं कहती मुझे डांस करते हुए ऐसे पोज दिखाएं, हाँ वो कहता है मेरा पोज बन के आना चाहिए, पता तो चले पोज में कोई बंदा भी चीज भी खड़ी है। हाय हाय हाय, क्या बात है भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी, ये एक शरीफ जानवर भी यहाँ पे है जो बिल्कुल चुपचाप। तो शरीफ है। अच्छा चले, कोई बात नहीं, मारता तो फिर अभी तो शरीफ है ना, हमने तो अभी देखना है। ये देखें जी माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है। और आगे की तरफ चलते हैं, और ये साथ साथ हमें ये जो भाई हैं ये त्वारा भी करा रहे हैं, साथ साथ थोड़ा सा आगे हो जाए, ताकि ये आप बताते जाएंगे ना तो ज्यादा अच्छा रहेगा। आप इनको खिलाते क्या क्या हैं? हम इनको खिलाते हैं, जो बोलना चाहता है वो आगे आ जाए यहाँ पे, बस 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 बस। हाँ जी आ जाए। क्या खिलाते हैं आप लोग इनको? सैलेड भी खाते हैं जी, पंजाबी बोलो, कोई मसला नहीं है। मक्की का जो सैलेड होता है वो खाते हैं, और मकई का, मक्की का मकई का, हाँ, मकई का वो जो खुशका होता है उसका, सूखा होता है, ठीक है। वो हम इसके आगे डालते हैं, वो आप खुद खाते हैं। और इसके आगे खाल शाल वंडा शंडा भी डालते हैं आप वो लोग? बंडा डालते हैं, हाँ बंडा भी डालते हैं, खा जाते हैं। ठीक है। और इसके अंदर इनको कोई मक्खन शक्खन खिलाते हैं आप लोग? मक्खन नहीं खिलाते? नहीं। ठीक है, क्योंकि कल परसों जो मैं गया था वहां पे वो कहते जी हम इनको मक्खन भी खिलाते हैं। मार्वलस रायवेंड के पास था, उनके पास भी अच्छे बैडे थे, लेकिन उनके बैडों में आपकी निस्बत हैवी नहीं थे, ये ज्यादा हैवी है यहाँ पर, लेकिन उनके पास जानवर थोड़े थे। यहाँ पे तो जानवर ही बहुत ज्यादा, और यहाँ की अगर मैं वीडियो बनाना चाहता तो हो सकता है मेरे 4 घंटे लगे, लेकिन खैर तो वहां पे वो कहते जी हम मक्खन भी खिलाते हैं। चलें जी अगली तरफ चलते हैं। ये देखें जी, ये वाइट है और साथ काला रंग है, माशाल्लाह इसकी एक अपनी खूबसूरती है। और हम आते हैं जी इस पे, और ये वाले पे, हाय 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 हाय, इसका एक रंगत आई है ना जरा थोड़ी, बाकियों की निस्बत जरा थोड़ा सा चिट्टा रंग बेच आया तो जरा थोड़ी और खूबसूरती बढ़ गई, क्योंकि पीछे तो लाल ही काले आ रहे हैं, ब्राउन आ रहे थे, काले आ रहे थे, अब आया जरा वाइट। क्या बात है माशाल्लाह। चलें जी, तो ये माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत बैड़े हैं जनाब यहाँ पर। और कमो बेश जो बैड़े इस दफा कुर्बानी वाले हैं वो 1000 के पास हैं, क्योंकि जो टोटल जानवर है ना इनके पास वो 5-6 हजार है। उसके अंदर गाय भी हैं, छोटे बछड़े भी हैं, और जानवर भी हैं जो अगले साल लगने वाले हैं। तो ये जो इस साल कुर्बानी वाले जानवर हो कमो बेश 1000 है। और अभी उनकी 1000 की तो वीडियो मैं नहीं बना पाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को काफी सारे जानवर इंशाल्लाह इसके अंदर अंदर दिखा देने हैं, और देखते जाएंगे, क्योंकि ये पूरी लाइन बंदी हुई है, मैं लाइन दिखाता आ रहा हूँ आप लोगों को। बहुत ही खूबसूरत बैठे हैं ये देखें। और अगर कोई बंदा यहीं पे आप लोगों की बुकिंग करवाता है, आप सामने आए ना जरा इधर, अगर कोई यहाँ पे बुकिंग करवा देता जी अभी हमारा जानवर बुक कर लें आप, तो ईद पे हम ले जाएंगे, तो वो आप लोग रख लेते हैं, कर लेते हैं अपने हिसाब से कि नहीं कर लेते हैं? अच्छा, आप लोग इसको क्या क्या खिलाते हैं? आलू खिलाते हैं, मकई का यानी कि जो सलाद, ठीक है, खुशका खिलाते हैं, तूड़ी भी खिलाते हैं, तूड़ी भी डालते हैं, ठीक है, उसके बाद वंडा भी डालते हैं, वंडा भी डालते खाल भी डालते हैं जी, डालते हैं। और इसके अलावा सब्जे में कोई ये डालते हैं जी? सब्जा यानी कि जैसे गाचा वगैरह ये वाला? नहीं गाचा नहीं डालते, नहीं। सिर्फ खुशका डालते हैं पूरा साल। और इनको नहलाते कब? इतने बड़े जानवर, इतने ज्यादा जानवर कब नहलाते हैं? साल के साल? जी जी जी, साल के साल उनको नहलाते हैं, पूरे साल के बाद, कुर्बानी के नजदीक बस जी, पूरा साल नहीं नहलाते? नहीं। इतना बड़ा जुल्म है यार, पूरा साल जानवर नहीं नहलाते, ये जुल्म है भाई। और अल्लाह बुलाया साहब, ये वदाया साहब, ये देखें, इनको नहलाना चाहिए आप लोगों को, चाहे छोटा मोटा करीब पंप शंप इंतजाम करें, ताकि ये हफ्ते बाद कम से कम नहाएं तो ज्यादा मेरे ख्याल में निखरेंगे माशाल्लाह। ये देखें जिसका एक अपनी रंगत है, हल्का सा ब्राउन, हल्का सा व्हाइट, और ये वाला जो है ना, ये इसकी जो खूबसूरती है ना, ये क्या बात है। ये माथा देखे इसका कितना प्यारा है,
दिखाना जरा माथा हमजा। माशाल्लाह, वाइट ब्राउन, फिर ये ब्लैक, फिर यहाँ वाइट, फिर ब्राउन, फिर ब्लैक, और बहुत ही खूबसूरत। माशाल्लाह जी, क्या बात है। आते हैं जी अगले की तरफ, और इन तीन को कंबाइन करके दिखा दें, ये दो को, और दो का बिल्कुल सेम रंग है। ये देखिए माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या खूबसूरत है भाई। और अपनी रंगत आप ही है इनके पास, क्योंकि अगर हम देखें तो हम इनको बयान ही नहीं कर पा रहे कि किसकी खूबसूरती है, क्योंकि ये वाला जो है ना, ये वाला देख कितना खूबसूरत जानवर। क्योंकि हाँ वही, ये वो वाला जैसे ब्लैक व्हाइट था ना, ये ब्राउन ब्राउन व्हाइट है सेम। ये देखिए यहाँ व्हाइट है, ये ब्राउन है, और ये ब्राउन जो होता है ना, ये आप इसको कह लें जी डीप ब्राउन हम कह सकते हैं, इसको ज्यादा ब्राउन हो जाता है। और इसके माथे पे भी ये हल्की सी व्हाइट है। हाय हाय, क्या बात है, क्या बात। माशाल्लाह जी। इसको और यार कोई मसला नहीं, हाय हाय, ठंडा पानी है वैसे, नहलाने वाला है, ये जानवरों के पीने वाला है। ये कहाँ से आता है? तो बात से तो पीने वाला ही है। आप लोग तो यहाँ नहा लेते हैं सारे? ये आलू क्लीन करने वास्ते है। अच्छा जी, ये आलू की सफाई के लिए भी है, आलू की और बाकी बच्चे भी खुद नहा लेते हैं, अच्छी बात है। वहां से शुरू करें जी। माशाल्लाह, और पहला बैरा देखें जी, हाय हाय हाय, क्या बात है। और इसकी देखनी देखें, इसकी जो कान खड़े हैं ना, इसकी एक अपनी देखनी है। माशाल्लाह माशाल्लाह, नहीं नहीं गुस्सा ना कर यार, ऐसे ऐसे तो ना करना। देखें जी माशाल्लाह, गुस्सा कर रहा है वैसे, क्योंकि बंदा अनजान हो तो फिर थोड़ा सा उसको गुस्सा आता भी है, और इसकी अब गुस्से की वजह बनती भी है। ठीक है माशाल्लाह, इसको दिखा दिया हमने। वैसे अब आते हैं, क्योंकि हाय हाय हाय, क्या बात है। हर जानवर जो है ना यार खूबसूरत है, यानी कि मैं एक एक जानवर की अगर तारीफ करता रहूं तो मेरे ख्याल में हो सकता है 4 घंटे लगे वीडियो बनाने में, बहुत ज्यादा, क्योंकि जानवर बहुत ज्यादा है। और मैं पूरे पाकिस्तान को, पाकिस्तान से बाहर जो पाकिस्तानी है उनको मैं ये दावत भी दूंगा कि आप जब चाहें, मैं इनका नंबर भी चलाऊंगा इस पूरी वीडियो में, मेरा नंबर भी चलेगा। आप जब चाहें जैसे चाहें राब्ता करके यहाँ खरीद के रख सकते हैं। ईद से एक दिन पहले ले जाएं, ईद के दूसरे दिन ले जाएं, तीसरे दिन ले जाएं, इनके ईद तक आप कुर्बानी यहाँ पे पैसे पे करके रख सकते हैं, और ईद से एक दिन पहले आपकी जैसे मर्जी हो जाके लेके जा सकते हैं। 1-2 दिन पहले लेकर जाते और बहुत ही प्यारी केयरिंग है, और बहुत खुला एरिया। अगर एरिया दिखाओ जरा, ये देखें। और इससे बड़ा शेड है, ये बहुत ही वीआईपी किस्म का शेड है, वो भी मैंने अभी दिखाना है आप लोगों को, वो बहुत प्यारा है। ये वाली क्या चीजें हैं जी? ये पोल्ट्री फार्म। अच्छा, ये पोल्ट्री फार्म है, ठीक है, गुड जी। आ जाए जी, अब आते हैं अगले जानवरों की तरफ। माशाल्लाह, चले जी, लात नहीं मारनी यार, साड़ी मेहरबानी। ये देखें भाई, माशाल्लाह जी, हाय हाय हाय, क्या खूबसूरत है यार। छोटा जानवर है लेकिन बहुत ही प्यारा बना हुआ है। ये अभी लाइन जो है छोटे छोटे की चल रही है। छोटा मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि यार ये छोटे हैं, छोटे इसलिए कह रहा हूँ कि जो दिखाए हैं बड़े उनकी निस्बत छोटे हैं, और ये माशाल्लाह पले हुए हैं, बेहतरीन जानवर हैं। और एक कुर्बानी के लिए तो हम भी हो सकता है कहीं अल्लाह बुलाया से हमारा कोई सौदा बनी जाए। अल्लाह बताया, मैं अल्लाह बुलाया कहीं जा रहे हैं, कोई गल नहीं, अल्लाह ने बताया जी। ठीक है, ठीक है जी। आ जाए जी माशाल्लाह। ये वाला जानवर दिखा जरा, हम ये वाले को थोड़ा दिखा, और फिर ये वाले को दिखा, ये वाला, हाय हाय हाय, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें जी जरा, हाय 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 हाय, है ना हैवी किस्म का जानवर। अब इस पे आ जाए माशाल्लाह जी, देखते जाएं और नजारा करते जाएं, क्योंकि ये आपस में कहीं लड़ते लुड़ते भी हैं। और ये देखें जी जानवर, माशाल्लाह माशाल्लाह। देखें भाई, इसको दिखा जरा, हाय हाय हाय, क्या बात है, माशाल्लाह माशाल्लाह। अब आ जाओ भी इस पे, क्या खूबसूरती है, कोई बोला नहीं, और बहुत ही प्यारा जानवर बना हुआ है। तो अब हम हैवी जानवरों की तरफ जाने लगे हैं, जो पहले वाले दो की तरह के थे, आने वाले हैं उसकी तरफ, और शेरू, बबलू और शेरू की तरह के। अब देखते जाएं जी। ये देखें, हर एक की अपनी खूबसूरती है, हर एक की एक अपनी सेवा है, और सेवा करने में कोई कसर नहीं है। तकरीबन 30 लोग यहाँ पे काम करते हैं, तो 30 लोग अगर देखा जाए तो 6000 जानवर हो, तो अंदाजा कर लें कि वो एक के हिस्से में कितने जानवर आए। ठीक है, तो काफी टफ है, लेकिन बहुत ही अच्छी मैनेजमेंट के साथ, बहुत ही अच्छी सेवा करके इनको तैयार किया हुआ है। और बहुत ही हैवी जानवर दिखाने वाला हूँ मैं भी। ये पीछे खड़ा है, और ये जरा सीधा कर पे पड़ा इसको, ये देखें भाई, हाय हाय हाय, ये देखें, ये आ गया अब शेरू, और वो जो गोलू मोलू था ना, उस बबलू के बराबर का। दिखाओ जरा, थोड़ा सा अखड़ भी है, थोड़ा नखरीला भी है, हाय हाय। नहीं नहीं, गुस्सा नहीं भाई, तेरी खैर। ये देखा, ये खतरनाक भी है, खतरनाक जानवर भी दिखाने थे मैंने आप लोगों को, देख रहे हैं आप।
और ये क्योंकि आवाम का जोर है। क्योंकि जब इतने ज्यादा जानवर तो कोई एक आध तो खतरनाक होना चाहिए ना। किसी घर में अगर 5-6 भाई हो तो एक थोड़ा सा लड़ाका भी होता है, ये फिर एक आध यहाँ पे यही मसला भी है। और अब आते हैं जी, ये देखें, अब इसको उठते हुए दिखाना जरा। आय हाय हाय हाय, क्या बात है, माशाल्लाह। ये आ गया जनाब, वो जो शेरू था, वो जो बबलू था, उसके मुकाबले का ये। और ये देखें कोहान, देखें इसकी, माशाल्लाह। इसका अगला मुंह दिखाओ जरा यार, इधर दिखा भाई, और इधर देख, इधर देख रहा मेरी जान, इधर देखो मेरे सोने, हाँ इधर देख। ਅਸੀਂ ਦਿਖਾਣ ਲਈ ਆਏ ਆ ਤੈਨੂੰ, ਤੂੰ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੁਕ ਰਿਹਾ, ਕਿੱਧਰ ਜਾਣਾ ਹੈ? ਅੱਗੇ ਆ ਵੀ जरा, इधर देख, माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत है यार, बहुत ही प्यारा। अल्लाह इसको खूबसूरती को सलामत रखे और नजर बद से बचाए। और इसी के साथ अगला जानवर, क्योंकि अब हैवी जानवर जो है ना वो शुरू हो चुके हैं। इसकी तरफ बैग भी दिखानी है, हाँ वो भी आ रहा हूँ उसकी तरफ। इसको दिखाओ जरा, इसकी बैग को, ये माशाल्लाह है ना पला हुआ, और ये एक अपनी रंगत लिए हुए। अब आती है जी अगला जो है, अब इसका नाम क्या है जी? इसका हमजा शबाज नाम है जनाब इसका। और हमजा शबाज की तरह गुस्सा भी कर रहा है, आपको पता है गुस्सा भी करता है वो। तो ये देखिए हमजा शबाज की तरह, और माशाल्लाह सेहतमंद भी है। कहता है ये, हाँ नाम ये वाला ठीक है, बिल्लो रानी नाम है जी इसका। अब आप लोगों को पता ही है पाकिस्तान में बिल्लो रानी किसको कहते हैं हम। आय हाय हाय, क्या बात है, माशाल्लाह। देखिए जी, और अगला जानवर देखिए, अब ब्रेक आगे आ जी। सही है। तो ये अबलिक नस्ल है जनाब, और इसकी नस्ल, एक मिनट ठहरो ठहरो यार, ठहरो, क्यों गुस्सा कर रहे हो भाई, मेरी जान क्यों गुस्सा कर रहा है ऐसे? ये देखे ना, नहीं नहीं बस बस, गुस्सा ना कर, गुस्सा ना कर। तो चलें जी, और देखें ये अबलक है। और अगले की तरफ आते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह, क्या चार्जर नाम है जनाब इसका। और आप इसका मुंह देखें, आप इसकी जिसामत देखें, क्या चार्जर है यार, वाकई चार्जर है, कोई शक ही नहीं है। और अगले की तरफ चलते हैं जी, ठीक है जी। गुल नाम है जी इसका, और गुल्लू, तो गुल से गुल्लू है, और बहुत ही खूबसूरत जानवर है। और हम चलते हैं अगले जानवर की तरफ। और माशाल्लाह माशाल्लाह, हाय हाय, ये अब सही चोटी का आया ना जानवर। ये देखिए, जो पहले वाले दो देखे थे ना, उनके सही बराबर का जो जानवर है ना, अब आया है। ये है जनाब सही, जिसको कहते हैं गंडापुर, सही क्लास का फिटा हुआ, सोना पला हुआ। और इसका अगर मैं आपको चेहरा दिखाऊं, इधर दिखा यार, बस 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 बस, इधर दिखा, इधर आ गया, इधर आना, सामने तो आ, सामने आना यार, क्या कर रहा है। और माशाल्लाह माशाल्लाह, खूबसूरत है यार, बहुत ही प्यारा। और ये देखे जी, शेर खान, शेर खान, शेर खान, शेर, क्या बात है जी, शेर खान लगता भी है, शेर खान, हाय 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 हाय, क्या बात है, बहुत ही प्यारा। फादर खान अचकजाई, फादर खान, फादर खान, हाय हाय हाय, क्या बात है भाई, फादर खान। अब आते हैं अगला, आखिरी इस लाइन का जानवर है, फिर हम जाने वाले हैं दूसरे जानवर की तरफ। और ये वो था जो शेरू के बराबर का, एक वो दिखाया मैंने पीछे, और एक ये, क्या बात है। और ये वाकई जिसको हम कह सकते हैं कि ये जनाब, हम इसके इलाके का क्या नाम है जी? चक चावे का, चक चावे का, चक चावे का। आप कह लें, आप आरब वाले का हीरो कह लें, या आरब वाले से भी आगे हम आए तो कबूला का हीरो कह लें। और अगर कबूले से भी हम आगे आए तो जनाब बहावल नगर का जो शहजादा है ना, वो सबसे यही है। हाय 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 हाय, बहावल नगर का दिल भी कह सकते हैं जनाब, क्या बात है, बहुत ही खूबसूरत जानवर यार। और ये माशाल्लाह बिल्कुल सेम उसी तरह का जानवर पला हुआ है जैसे वो मैंने आप लोगों को शेरू दिखाया था। और ये हर जानवर के लिए यहाँ पे देखे, साथ चारा भी है, साथ पानी भी है। ये इतना गर्म पानी कैसे पियेंगे? ये गर्म नहीं है तो ये रेड़े माशाल्लाह जी, ये देखे, ये जो रेड़े में लगाया हुआ है बैल रेड़ा, इसकी एक अपनी रंगत है, खूबसूरती है, क्योंकि ये गोबर बाहर फेंकना होता है। और ये जानवर खड़े हैं, और ये भाई है, ये देखें, ये पूरी लाइन है, क्योंकि यहाँ पे इतनी ज्यादा वीडियो फिर बहुत लंबी हो जाएगी। आप लोग भी कहेंगे यार 2 घंटे कौन देखे वीडियो को। देख रहे हैं, ये यानी कि बहुत ही खूबसूरत बेड है, यहाँ पर हर एक की अपनी खूबसूरती है। और ये तीसरा शेड है जहाँ पे हम खड़े हैं इस टाइम, और फिर उसके बाद चौथा शेड। आजे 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 आजे। और हर शेड में तकरीबन 100 से ज्यादा जानवर बंधे हुए हैं। और अगली तरफ जब हम जाएंगे तो आपको समझ आ रही होगी क्या क्या जानवर, क्या खूबसूरत जानवर रखे हुए हैं, बहुत ही प्यारे, ब्राउन, व्हाइट। और इन दोनों का मुंह दिखाओ जरा आगे हमजा, ये दो जो है सामने, ये हम दिखा चुके हैं पहले, वैसे ये दोनों का मुंह दिखाओ जरा, ये देखें,
ये दोनों माशाल्लाह साहिवाल नस्ल है और बहुत ही खूबसूरत है। ये देखें इसके देखें इसके कान, ये है क्या खूबसूरत है माशाल्लाह जी, बहुत ही प्यारे। और ये देखो ये जैसे नए बंदे को, अनजान बंदे को देख के ये देखें जैसे ये कहते नहीं भूतरे हुए थोड़े से है आय हाय ओए होए ओए होए ओए होए, क्या बात है क्या बात है। डांस आय हाय कहता मेरी वीडियो नहीं बनानी भाई, लेकिन सीधे बनानी है। ओके जी, अब हम करते हैं फिनिशिंग यहाँ पर। और क्योंकि हम सारा शेड आपको दिखा चुके हैं, सारा कुछ आपको दिखा चुके हैं और बहुत ही प्यारा शेड बना हुआ है, बहुत ही खूबसूरत इंतजाम किया गया है और बहुत ही क्लास का। इसी के साथ उम्मीद करता हूँ कि आप सबको मजा भी आया होगा। तो यहाँ पे आप लोगों को सबको बहुत मजा आया होगा और इसी के साथ हम चाहेंगे इजाजत दें किसी अगले शेड में और अगले किसी कैटल फार्म में। अल्लाह हाफिज।